कैन यू सी द स्क्रीन प्लीज? यस सर, यस सर। सो यस्टरडे आई हैव गिवन यू द ब्रीफ आइडिया, नॉट ओनली ब्रीफ बट द डिटेल आइडिया ऑफ द कर्निंग पेनिंग मॉडल। आई हैव ऑल्सो टोल्ड यू दिस कर्निंग पेनिंग मॉडल इज रिप्रेजेंटिंग द behavior of electron in the crystal lattice. As the behavior of the crystal, behavior of the electron in the crystal lattice is potential, therefore the potential energy or potential of the electron in case of the crystal can be given by this particular model, and that is called as the Kronig-Penning model. The potential of the electron in case of the solid and particularly in case of the crystal lattice, it is periodic potential. In order to give this periodic potential, we have to take the use of quantum mechanics. With the help of the Bloch theorem, this Kronig, with the help of Bloch theorem, this potential can be explained by a mathematical equation, and that mathematical equation can be solved by using the Schrödinger equation. In the Schrödinger equation, there is the wave function psi, because all the terms in case of the Schrödinger equation are taken into consideration with the help of the wave function psi. As I have told you in a Hindi very simple way, ke classical mechanics mein koi bhi physical quantity aisi ya fix ya sure boli jati, jabki quantum mechanics mein koi bhi physical quantity ki qeemat ya qadar agar bolna hai to usko jo hai to expectation ya probability mein bola jata. So probability of finding a certain particle in a given interval of time, it is called as the wave function. So किसके भी कोई भी quantity देने की, चाहे वो potential देने का, चाहे energy देने की, चाहे कोई और physical quantity, velocity देने की, momentum देने की, तो quantum mechanics में classical mechanics के comparison में ये फर्क है कि quantum mechanics में उसकी कीमत किसकी शक्ल में दी जाती, wave function के. और वो wave function x, y, z का function होता है और वो कहलाता है probability of getting that value. Isn't it? थोड़ा बहुत समझ में आ रहा, डिटेल में हम इस वास्ते नहीं ले पा रहे कि क्वांटम मैकेनिक्स ये हमारे अगले साल है, थोड़ा सा हम उसका जिक्र कर रहे हैं. तो कल थियोरेटिकल पूरा बता दिया था, am I correct? जो कल नहीं थे उनसे रिक्वेस्ट है कि थोड़ा सा कल का वीडियो देख ले, थोड़ा सा मैथमेटिकल है, समझ में डिफिकल्ट हो सकता, लेकिन इस आर्टिकल का लघु लहजा या थियोरेटिकल एस्पेक्ट क्या है, आई हैव एक्सप्लेन इन डिटेल यस्टरडे. टुडे वी आर गोइंग टू टेक द यूज ऑफ दिस श्रोडिंगर इक्वेशन. सम मैथमेटिकल derivations are there that will be seen on the slides or screen, and with that one this article will be over. May I go ahead please? Yes sir. So this is the, you can see this one, kya hai ye, ye kai ki figure hai, kal se hum dekhte aa rahe ki one dimensional crystal lattice mein kai ki figure hai, kai ka representation hai, graphical representation, ye jo dikh raha aapko is, yes, it is the periodic potential of the one dimensional crystal lattice, isn't it? And isko explain karne ke waste Schrodinger equation istemal karni padti hai, and or this obtain the Schrodinger equation for the two regions we can say, and that Schrodinger equation for this one, it is kya hai wo Schrodinger equation, d2 psi by dx square plus 2m upon h cross square into e psi is equals to 0. उसकी अगर बाउंड्री कंडीशन की बात अगर हम देखें तो देखो ये इधर माइनस बी है, इधर ये साइड से या इधर एक्स, ये पूरा एक्स अगर डायरेक्शन में अगर पकड़े तो जीरो इज लेस देन एक्स इज लेस देन ए, ये इसका जो है तो बाउंड्री कंडीशन है. और ये क्या है जी, इतना याद रखिएगा, रट के भी अगर बोले तो इतना याद रखिएगा, क्या काय की इक्वेशन है ये, श्रोडिंगर इक्वेशन है. इसमें साई क्या है, वेव फंक्शन है, एम क्या है, मास है, एच क्या है, प्लैंक्स कांस्टेंट है ना, प्लैंक्स कांस्टेंट याद आपको, प्लैंक्स कांस्टेंट कैसे डिनोट करते थे अपन, ह्यूमन एच से. अब आप बोलेंगे यहाँ एच क्रॉस है, तो एच और एच क्रॉस में क्या फर्क है, एच क्रॉस भी कांस्टेंट ही है, लेकिन एच क्रॉस इज इक्वल टू एच अपॉन टू पाई, एच अपॉन टू पाई. एच कितना है, 6.66 × 10⁻³⁴ जूल पर सेकंड अपॉन टू पाई. ये भी क्या हुआ है, कांस्टेंट रहेगा कि बदलेगा, ये एच अपॉन टू पाई, एच कांस्टेंट, टू पाई भी कांस्टेंट, एच अपॉन टू पाई कांस्टेंट रहेगा कि नहीं, यस यस सर.
h upon 2 pi, it is denoted by the symbol h cross into e upon psi, where e is the what? Energy of the particle which is moving, yani yahan par energy of that particular atom to whom we are going to give the periodic potential. Aur psi phir ek bar wave function, ye uski boundary. यहाँ पर कहीं पोटेंशियल एनर्जी का जिक्र है क्या? नहीं है. लेकिन वन मोर पोटेंशियल, अनदर श्रोडिंगर इक्वेशन रिप्रेजेंटिंग द पोटेंशियल ऑफ दैट वन, इट इज गिवन बाय डी टू साई बाय डी एक्स स्क्वायर प्लस ई अपॉन एम एच क्रॉस स्क्वायर ई माइनस वी जीरो. क्योंकि ई जो है तो टोटल एनर्जी थी, उसमें से क्या निकालने का? इनिशियल पोटेंशियल वी जीरो निकाल देने का इंटू साई. उसकी भी बाउंड्री कंडीशन ये रहेगी आपकी, क्योंकि यह पीरियोडिक है. माइनस बी इज लेस देन एक्स इज लेस देन जीरो. दिस इज द श्रोडिंगर इक्वेशन रिप्रेजेंटिंग द टू रीजन ऑफ द पीरियोडिक पोटेंशियल इन केस ऑफ कोर. किसके अंदर है पीरियोडिक पोटेंशियल? है वन डायमेंशनल क्रिस्टल, वन डायमेंशनल क्रिस्टल लैटिस. तो देखिए ये इक्वेशन है. अब इसमें फर्ज कीजिए कि एनर्जी इज लेस देन वी जीरो. अगर एनर्जी इससे छोटी है तो ये टर्म निगेटिव एनर्जी के पास ई. जब अब यहाँ देखो आप, ई टोटल एनर्जी है, वी जीरो उसकी इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी है. और किसकी? वो भी किसकी बात चढ़ी थी साहब? ये क्रिस्टल के अंदर एटम, एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन. क्योंकि अपन क्या बोले, सारा ये जो पूरा प्रोसेस होता, सारा ये खेल चलता किसका चलता? कौन हिस्सा लेते इसके अंदर? इलेक्ट्रॉन. हम ये बोलें कि एनर्जी ई ऑफ द इलेक्ट्रॉन इज लेस देन वी जीरो, वी जीरो से अगर ई कम है तो ये टर्म कैसी आएंगी? पॉजिटिव हो जाएंगी कि नेगेटिव? ई माइनस नेगेटिव. तो वो हिसाब से हम क्या करेंगे, दो क्वांटिटीज डिफाइन करेंगे, एक अल्फा और एक बीटा समझो. तो हम क्या करेंगे, ये इतनी जो क्वांटिटी है ना, ये इसको बोलेंगे अल्फा स्क्वायर. अल्फा स्क्वायर बोलते क्या? टू एम ई अपॉन एच क्रॉस स्क्वायर. ये एक टर्म डिसाइड करेंगे, ठीक है क्या? किसके वास्ते? ये देखो यहाँ था कि वी था कि यहाँ वी जीरो था. तो यहाँ पे 2m अपॉन h क्रॉस इनटू e, इसके वास्ते क्या बोलेंगे अपन? अल्फा स्क्वायर. और 2m अपॉन h क्रॉस स्क्वायर e माइनस. अब ये जो है तो पॉजिटिव है, इसको नेगेटिव है, इसको v पॉजिटिव करने के वास्ते क्या करना पड़ेगा? v जीरो माइनस e बराबर है क्या? ये नेगेटिव आ रहा था ना यहाँ, तो इसको क्या करना पड़ेगा पॉजिटिव करने के वास्ते? e माइनस वी जीरो के बजाय वी जीरो माइनस. तो वो क्या हो जाएगा समझो, वो पकड़ लेंगे अपन बीटा स्क्वायर. अब वो हिसाब से अगर देखे तो ऊपर के इक्वेशन कैसे बन जाएंगे, डी टू साई बाय 21 और 22 कैसे बनेंगे? डी टू साई बाय डी एक्स स्क्वायर प्लस, ये इसके जगह पे 21 बोले तो इन्हें इसके जगह पे क्या रखे थे अपन ने, इतने के जगह पे अल्फा स्क्वायर. तो डी टू साई बाय डी एक्स स्क्वायर प्लस अल्फा स्क्वायर इंटू साई इज इक्वल टू जीरो बराबर है क्या? कंडीशन ये जीरो इज लेस देन एक्स इज लेस देन एक्स. दूसरी इक्वेशन क्या बनेंगे, डी टू साई बाय डी एक्स स्क्वायर माइनस बीटा स्क्वायर इंटू साई इज इक्वल टू जीरो. लेकिन पोटेंशियल कैसा है? पीरियोडिक है. तो यहाँ पीरियोडिक, तो जब अगर पोटेंशियल अगर पीरियोडिक है तो वैसी सूरत में अपन पीछे देख के आए कि वेव फंक्शन जो साई है वो किसकी शक्ल में रहना चाहिए? ब्लूच थ्योरम के. ब्लूच ने बताया ना, कल आपने देखे थे साई ऑफ एक्स इज इक्वल टू ई रेस टू आई के एक्स या पोटेंशियल ऑफ दिस वन है क्या नहीं. तो अगर यहाँ पोटेंशियल अगर पीरियोडिक पोटेंशियल है और इस पोटेंशियल की मदद से ये जो वेव फंक्शन है ये किसकी मदद से दिया जा सकता? विद द हेल्प ऑफ ब्लूच फंक्शन अकॉर्डिंग टू दिस इक्वेशन. देयरफॉर इसका सोल्यूशन क्या निकलेगा? या दूसरे अल्फाज में अगर मैं बोलूं तो यहाँ इसको सॉल्व करना बोले तो क्या करना जी? इन्हें कैसी इक्वेशन है बोलिए, मैथमेटिक्स में इन्हें कैसी इक्वेशन है? तनाजा डेरिवेटिव की, डिफरेंशियल इक्वेशन बोलते हैं इसको. इसका सॉल्यूशन करने का बोले, इसको सॉल्व करने का बोले तो क्या काय की कीमत निकालने की? डेरिवेटिव किसका है बाबा? ये सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव ऑफ साई है. इसको सॉल्व करने का मतलब किसकी कीमत निकालने की? तुम्हारा प्योर साई की. क्या करना पड़ता तुम्हारा? साई की. हाँ, तो तुम्हारा मैथमेटिक्स क्या बोलता है? इसको सॉल्व करो मतलब इसका इंटीग्रेशन लो. पहला इंटीग्रेशन लेंगे डी साई बाय डी एक्स आएगा, और एक इंटीग्रेशन लिए तो क्या मिल जाएगा बाद में? साई ऑफ एक्स साई मिल जाएगा, यानी साई ऑफ एक्स मिल जाएगा. तो वही बता.
साई ऑफ एक्स जब इसको सॉल्व करेंगे 24 और 25 को, तो इक्वेशन इसकी जो है तो वेव फंक्शन साई मिल जाएगा, और ये वेव फंक्शन साई किसकी मदद से दिया जाएगा, विद द हेल्प ऑफ ब्लूज फंक्शन, यानी कि एक्सपोनेंशियल एक सॉल्यूशन रहेगा इसका, साई ऑफ एक्स इज इक्वल टू ई रेस टू के एक्स यू के ऑफ एक्स, वेयर यू के ऑफ एक्स इज द पीरियोडिक फंक्शन इन द एक्स पीरियोडिसिटी ऑफ ए प्लस बी। तो अब अगर वहां देखें तो ये यू के ऑफ एक्स क्या रहेगा, यू के ऑफ एक्स प्लस ए डैश प्लस बी। अब अगर वही इक्वेशन अगर 26 के हिसाब से देखें, इस इक्वेशन के हिसाब से, तो डी साई बाय डी एक्स इज इक्वल टू ई, पहला डेरिवेटिव क्या निकलेगा इसका, आई के ई ई रेस टू के एक्स इंटू यू के ऑफ एक्स दिस वन। अब इसको अगर यहां से सेकंड डेरिवेटिव लिया इसका, तो डी टू साई बाय डी एक्स स्क्वायर, फिर इसका डेरिवेटिव लिए तो अब क्या हो जाएगा, इन्हें माइनस साइन के, डेरिवेटिव है थोड़ा सा समझिए, जरा डिफिकल्ट जा सकता है जिनका मैथमेटिक्स क्लियर नहीं है, लेकिन देखिए इसका पहला डेरिवेटिव आया, साई क्या आया था हमारा, साई ये है ना फंक्शन, इसका पहला डेरिवेटिव कितना आया दिस वन, दूसरा डेरिवेटिव ये के स्क्वायर क्यों आया, समझ में आया कि तुम्हारे, यस सर, ये माइनस ये के आई, ये आई के के आई और ये आई माइनस आई स्क्वायर क्या होता माइनस वन है क्या यार, यस सर, आई जे क्या है, ये यूनिट वेक्टर है ना, ये तो माइनस आई स्क्वायर ये हो जाता माइनस वन, और ये के स्क्वायर हो जाता माइनस के स्क्वायर, ये जैसा कि वैसा सेम ऐसी, ये जो चीज पार्ट करे ये भी इधर ऐसी, तो दिस इज द सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव। अब 26 और 28 का इस्तेमाल अगर हम 24 और 25 में करें, क्या है 24 और 25 डी टू साई बाय, तो यहाँ से हमको क्या मिला, साई स्क्वायर एक्स और अल्फा स्क्वायर एक्स और बीटा स्क्वायर, अल्फा स्क्वायर साई और बीटा स्क्वायर साई, यहाँ से हमको मिले, ये मिलेगा हमको, मिल गया ये डी टू साई बाय डी एक्स स्क्वायर है क्या, मिला क्या, यस सर, यहाँ से ले लिया, यहाँ से ले लिए, क्या हो जाएगा 26 और 28 का इस्तेमाल 24 और 25 में करें, पहले 24 में करें दिस वन, तो पूरी प्रोसेस को हम इस तरह से मैनेज करके लिख सकते हैं ये ऐसा, 25 में करें इन दिस वे, यहाँ पर दो फंक्शन मिल रहे हैं हमको यू वन और यू टू, ये दोनों फंक्शन जो तो किसके फंक्शन है जी, यूके के फंक्शन है, इजंट इट। अब अगर हम इसकी बात करें, इसको अगर हम मॉड में लिखना चाहें, तो वी कैन राइट यू वन इज इक्वल टू दिस वन, यू टू इज इक्वल टू दिस वन, वेयर ए बी सी डी आर द, ये जो ऊपर जो दिख रही है सब कांस्टेंट है, जो कि मैथमेटिकल डेरिवेशन की वजह से आए हुए हैं, तो u1 is equals to 0 और u2 is equals to 0, जब ये derivative u1 is equal to 0। अब अगर हम इसकी कंडीशन की बात करें, तो इसको हम डिटर्मिनेंट से, ये जो नेगेटिव अगर आ रहा है, इसको हम डिटर्मिनेंट की मदद से ले सकते हैं, isn't it? तो we can take this equation in order to determine a, b, c, d, जो कि नॉन सॉल्यूशन से 1, 1, 1, ये आ, ये इसका ये जो इक्वेशंस मिल रहे ना यहाँ, ये इसको आए अल्फा माइनस के माइनस, ये पूरा डिटरमिनेंट समझता ना आपको, जरा ये बड़ा डिटरमिनेंट है, दो ट्रो का नहीं है ये, ऐसा ऐसा जरा बड़ा डिटरमिनेंट है फोर क्वाड्रेंट का, तो हम जब ये सॉल्व करेंगे हम, तो इसकी इक्वेशन कुछ इस तरह से मैथमेटिकल है, याद ही रखनी पड़ेगी, व्हेन वी सॉल्व दिस डिटरमिनेंट वी गेट दिस सॉल्यूशन ऑफ दिस डिटरमिनेंट, ऐसा बीटा स्क्वायर प्लस अल्फा स्क्वायर अपॉन टू बीटा अल्फा दिस वन, ये पूरी एक जो है तो एक कांस्टेंट इक्वेशन जो है तो ट्रिग्नोमेट्री की बनेगी, और टू सिंपलीफाई दिस इक्वेशन द साइंटिस्ट क्रॉनिंग एंड पेनी कंसीडर्ड द केस व्हेन वी इज इक्वल्स टू जीरो टू टेंड द इनफिनिटी एंड बी अप्रोचेस टू जीरो, बट द प्रोडक्ट ऑफ दिस वी जीरो बी रिमेंस फाइनाइट। अब इसको सॉल्व करने के वास्ते कैरिंग पेरिंग मॉडल ने जो है तो पोटेंशियल बैरियर यानी क्वांटिटी की इसकी लिमिट दी उन्होंने, क्योंकि पूरा डिटर्मिनेंट इज इक्वल टू क्या था, टेंस टू जीरो था ना, तो द क्वांटिटी वी जीरो बी फॉर वी जीरो टेंस टू इन्फिनिटी एंड बी जीरो इज इक्वल टू जीरो, इट इज कॉल्ड एज द बैरियर स्ट्रेंथ एज बी जीरो टेंस टू जीरो, लिहाजा इसके अंदर जो साइन बीटा बी ये भी ये जब ये बी जीरो है तो साइन बीटा बी इट इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू बीटा बी, और कॉस बीटा बी इट इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू वन, और वो हिसाब से अगर देखें तो इक्वेशन बनेगी यहाँ का जो है तो पूरी प्रोसेस ये जो ट्रिग्नोमेट्री सब वन वन हो जाएगा, बचेगा क्या बीटा स्क्वायर प्लस अल्फा स्क्वायर अपॉन टू बीटा अल्फा, इट शुड बी इक्वल टू ओनली दिस कॉस बीटा, और इसको भी अगर हम कांस्टेंट के रूप में अगर लें तो बीटा स्क्वायर प्लस अल्फा स्क्वायर अपॉन टू अल्फा बीटा इज इक्वल टू एम बी जीरो अपॉन अल्फा बीटा एच स्क्वायर, ये किसके जगह पर रखे पुण्यता एम जीरो बी, ये इसके जगह पे, यहाँ पे ये बच रही थी ना क्वांटिटी, ये इसके जगह पे क्या रखे अपन ने एम जीरो वी बी अपॉन एच क्रॉस स्क्वायर अल्फा की जगह पे दिस वन,
तो वो हिसाब से अगर देखें तो इक्वेशन नंबर 36 क्या बन जाएंगी, ये इक्वेशन आप कैसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते क्या, समझ रहे आप क्या? Yes, sir. M0, V, beta, H cross, this one. अब ये टोटल क्वांटिटी को अगर हम P बोले, this one, तो it is P is equals to M V0 B H cross, इसके जगह पे अगर रखे, तो यहाँ इसके जगह पे क्या रखूं जी, फिर अब टोटल क्वांटिटी को अगर अगर हम P बोले, तो इसको ऐसा लिख सकते हैं P sin alpha A, है क्या? P sin alpha A है, divided by, ये क्योंकि ये H cross भी आ गया था, उसमें alpha A is equals to क्या? प्लस कॉस अल्फा ए इज इक्वल टू कॉस ए. यहाँ पर वी जीरो बी ऑफ द पोटेंशियल बैरियर है जो उसके पोटेंशियल इलेक्ट्रॉन की हरकत की वजह से हुआ है. अब ये तमाम मैथमेटिकल चीज को अगर ये इतना जरा यहाँ डिफिकल्ट जा रहा, इसको अगर ग्राफिकल निकालिए पोटेंशियल को, तो ये ग्राफिकल पोटेंशियल ऐसा जाता, ये देखो ऊपर नीचे उतरेंगे डीप में जाएगा, ये अगर समझो जीरो है तो इधर इधर क्या रहेगा, पहला वेव क्या बनेगा, जीरो पाई, ये टू पाई, थ्री पाई, फोर पाई, और ये साइड में तो कैसी माइनस. यानी कि ये पिक्चर देख के कैसा लग रहा है तुम्हारे को, ऊपर का मैथमेटिक्स भले थोड़ा डिफिकल्ट गया होगा, लेकिन ये क्या बता रहा टोटल तुम्हारे को, ये इक्वेशन का ये कॉस अल्फा माइनस वन फिर कॉस प्लस वन, वो हिसाब से अगर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखे पोटेंशियल फंक्शन का, तो कैसा दिखता है जी, ये साइनोसाइडल पीरियोडिक है और साइनोसाइडल है, यानी कि किसके हिसाब, साइनोसाइडल का मतलब जो किसके ऊपर डिपेंड करता, साइन की वैल्यू के ऊपर डिपेंड करता, कि साइन पाए, साइन टू पाए, साइन जीरो, साइन थ्री पाए, साइन पाए बटे टू, यानी कि ये पूरा पोटेंशियल किसके ऊपर डिपेंड करता, इट इज ए साइन, यानी कि कर्व कौन सा, कर्व को कौन सा कर्व बोलना हमने, साइनोसाइडल, इसको क्या बोलना आपने, साइनोसाइडल कर्व. तो ये किसका फंक्शन, दर हकीकत ये क्या है, दिस इज द प्लॉट, ये क्या है, प्लॉट है ना, ग्राफ है, दिस इज द प्लॉट ऑफ द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ दिस इक्वेशन नंबर 3.639, ये इसका ग्राफ है, ये जो ग्राफ, ये किस इक्वेशन आई थी ना जो जरा डिफिकल्ट दिख रही थी ट्रिग्नोमेट्री होने से, तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या है इसके, पी साइन अल्फा ए अपॉन अल्फा ए प्लस cos alpha is equal to क्या, cos a. ये जो मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन है ना पोटेंशियल बैरियर का या पर्टिकुलर पोटेंशियल वेल का, कैसा नीचे जाता फिर ऊपर आता, इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ये है. तो प्लॉट ऑफ द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ इक्वेशन 6.39 एज ए फंक्शन ऑफ अल्फा ए यूजिंग कौन सा, p is equal to 3 pi by 2 सॉलिड एंड ब्रोकन लाइंस ऑफ अब्सिसा करस्प, अब्सिसा किसको बोलते जी, अब्सिसा किसको बोलते हैं, एनीबडी ऑफ यू कैन टेल मी, चलिए मैं आपके लिए एक उदाहरण थोड़ा सा आर्टिकल से हटके, ये क्या है जी, कार्टेशियन लाइन, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट है, ये क्या है, ये एक्स वाई, ये क्या है एक्स, और ये वाई, y कोऑर्डिनेट, हाँ ये इसको बोलते हैं x कोऑर्डिनेट, इसको बोलते हैं y कोऑर्डिनेट. एक चीज आपको बताता चलूं कि मैथमेटिक्स में x कोऑर्डिनेट को और एक लफ्ज है, उसको बोलते हैं अब्सिसा, क्या बोलते हैं, अब्सिसा, याद रखिए मैथमेटिक्स वालों ने बताए होंगे आपको शायद प्रोबेबली, यस सर, x एक्सिस को और एक नाम क्या है, अब्सिसा, और y एक्सिस को और एक नाम है ऑर्डिनेट, y एक्सिस को क्या नाम है, कोऑर्डिनेट, नया क्या, ऑर्डिनेट, ऑर्डिनेट, अरे दोनों को मिला के कोऑर्डिनेट सिस्टम बोलते हैं, समझ में आया तुम्हारे, दोनों को मिला के क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेट सिस्टम बोलते, याद रखिए अब्सिसा बोले तो कौन, एक्स एक्सिस, तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, यहाँ पर एक्स एक्सिस में जो ब्रोकन लाइन है ना डॉट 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 डॉट, ये करस्पॉन्ड टू अलाउड एंड फॉरबिडन एनर्जी रीजन, यानी कि कंटिन्यूअस फिर गैप, फिर कंटिन्यूअस फिर गैप, वो यहाँ पर जो है तो जाहिर किया जा रहा, ये आपको यहाँ पर बताएं. अब ये जो स्पेक्ट्रम, ये अब स्पेक्ट्रम ही चाहिए ना, ग्राफ ही चाहिए, ऐसा ग्राफ आता, यानी कि बैंड इस तरह से एनर्जी का जो है तो पोटेंशियल एनर्जी कुछ इस तरह से है, तो ये एनर्जी स्पेक्ट्रम ऑफ द इलेक्ट्रॉन इफ सेटिस्फाइड सर्टन कंडीशन, क्या कंडीशन है, कि एनर्जी स्पेक्ट्रम ऑफ द इलेक्ट्रॉन कंसिस्ट ऑफ अल्टरनेट रीजन ऑफ अलाउड एनर्जी बैंड
जो कि सॉलिड लाइन है एक्सिस पे, एंड फॉर्बिडर एनर्जी ब्रोकन लाइन, मतलब कैसा रहेगा एक्स एक्सिस पे, कुछ कंटिन्यूअस लाइंस रहेंगे, कुछ ब्रोकन लाइंस रहेंगे, मतलब जो कंटिन्यूअस लाइन रहेंगे उसको हम क्या बोलेंगे, कौन सा बैंड बोलेंगे, अलाउड एनर्जी बैंड, और जो ब्रोकन लाइन रहेंगे उसको कौन सा बैंड बोलेंगे हम, फॉर्बिडन एनर्जी बैंड, यानी कि जहां जंपिंग रहेंगी। समझ में आ रही है बात आपके, एनर्जी स्पेक्ट्रम ऑफ द इलेक्ट्रॉन कंसिस्ट ऑफ अल्टरनेट रीजन, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी का या पोटेंशियल का जो ग्राफ है वो कैसा है, अल्टरनेट है कि नहीं, अल्टरनेट कैकू अल्टरनेट आया क्या है वो अपने देखे, मैथमेटिक्स थोड़ा डिफिकल्ट था, जो बताता कि साइन की वैल्यू पाई क्या 3/π/2 उसके हिसाब से जीरो होता था, फिर ऊपर चढ़ता था, फिर जीरो होता था, फिर ऊपर चढ़ता था, ठीक है। ये क्या बना ऐसा जो आया वो क्या है जी, थोड़ी देर के वास्ते बोलिए क्या है वो, क्या बोलना उसको हमने, इसको बोलो गलत बोलो, अपन डिस्कस करेंगे क्या है ये, क्या रिप्रेजेंट कर रहा है ये, इलेक्ट्रॉन का बिहेवियर क्रिस्टल लेटाइस में, इलेक्ट्रॉन का बिहेवियर बोले भी तो क्या, इलेक्ट्रॉन की पोटेंशियल एनर्जी बराबर है क्या, और नहीं कुछ बोलो ना बेटे। यस सर। तो ये है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन जो कि इलेक्ट्रॉन का बिहेवियर बताता, एक्स एक्सिस को अपना एक है, वाई एक्सिस को जीरो, इस तरह से वैल्यूज है जो इस तरह के बताते कि पोटेंशियल ऐसा बढ़ता, जीरो होता, डीप में जाता, गया के डीप में, वेल में गया के यहाँ, फिर चढ़ा, फिर चढ़ा, फिर ऊपर गया डीप में, फिर नीचे उतरा, फिर डेप्थ में गया यानी कोर में जाता, इस तरह का जो है तो पोटेंशियल है किसका, इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन काय में, किसके इलेक्ट्रॉन बाबा, पानी के, क्रिस्टल सॉलिड, ठीक है, समझ में आ गई बात आपके। तो इसके वजह से क्या बना ऐसा, ऐसा जो बना वो क्या बोलते हैं अपन उसको, इलेक्ट्रॉन के पोटेंशियल की वजह से ऐसा ऐसा जो बन रहा वो क्या है, स्पेक्ट्रम है। सेकंड ईयर में वो अपना जो है तो अपन स्पेक्ट्रम पढ़े थे ना अपने इससे पिछले सेमेस्टर में, किसको बोलते हैं अपन स्पेक्ट्रम, अलग अलग एनर्जी के जो बैंड बनते हैं, अपने पढ़ के आए ना फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में बताया था, ऐसे ऐसे जंपिंग की वजह से बैंड बनते हैं उसको अपन क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रम, बराबर है कि नहीं। तो ये भी दर हकीकत में जो पोटेंशियल एनर्जी की वजह से जो बना ये क्या है जी, वो वही ऐसा जो कि हालांकि पोटेंशियल एनर्जी बता रहा लेकिन दर हकीकत ये क्या है, डार्क ग्रीन, डार्क ब्राइट है, नीचे ऊपर ऐसा कुछ तो भी है, यानी कि क्या है हकीकत में ये स्पेक्ट्रम, ये स्पेक्ट्रम एक्चुअल में बैंड का है, यानी कि एनर्जी बैंड है, कहीं जगह पर कंटिन्यूअस एनर्जी है और कहीं पर एनर्जी के अंदर क्या है, गैप है। समझ में आ रही बात, कहीं पर जो है तो कंटिन्यूअस एनर्जी है, फिर कहीं पर क्या है, गैप है, फिर बढ़ती हुई एनर्जी है, फिर गैप है, फिर नकोरे गैप है कि नहीं भाई, ऐसे ना। तो ये जो जहां पर कंटिन्यूअस एनर्जी है उसको कौन सी एनर्जी, कौन सा बैंड बोलने का बोल रहे, स्पेक्ट्रम ऑफ द इलेक्ट्रॉन कंसिस्ट ऑफ अल्टरनेट रीजन ऑफ अलाउड एनर्जी बैंड्स, जो कि कौन सी मदद से बताया अपन ने, सॉलिड लाइंस के, एंड फॉरबिडन एनर्जी बैंड जहां पर ब्रोकन लाइंस है, विड्थ ऑफ दिस अलाउड एनर्जी बैंड इंक्रीजेस विद इंक्रीज ऑफ अल्फा ए, the width of the particular allowed energy band decreases with the increase in the value of p, that is with increase in binding energy of the electron, as p tends to infinity the allowed bands are compressed into energy level and line spectrum is resulted, kab band jo hai to increase honga, kab width badhega, kab kam honga, kab jo hai to broken line rahegi, iska sara daramadar kiske upar hai bole, kyunki apne graph is kiska utare ji 6.39 equation ka utare the na, jo kiski thi dar haqeeqat kya tha uske andar P, तो बता रहे कि भाई इस तरह से बढ़ेगा फिर कम होगा, यानी कि जो जहां कंटिन्यूअस लाइन रहेंगे वो रहेगा तुम्हारा अलाउड एनर्जी बैंड या एनर्जी बैंड, और एक रहेगा जहां पर ग्रो खर्च हो जाएगा टूट जाएगा, इट इज कॉल्ड एज दी फॉरबिडन बैंड, यानी कि वो हिसाब से अगर देखे मैथमेटिकल के साइन अल्फा इज इक्वल टू जीरो, यानी कि अल्फा ए की कीमत क्या रहना, कब साइन अल्फा ए जीरो रहेगा, कौन साइन, साइन क्या बोले तो जीरो जी, बोलो ना साइन क्या, आपने हुआ होगा साइन पाए, साइन 90, यानी कि पाए 90 मतलब साइन 90, साइन पाए इज इक्वल टू जीरो, बराबर है क्या, एक आपको आपके लॉग टेबल पर रहता ना एक टेबल साइन अल्फा, यस सर, तो साइन पाए यानी कि साइन 90 इज इक्वल टू जीरो, लेकिन साइन 90 ने बल्कि साइन एन पाए इज इक्वल टू जीरो, साइन एन पाए, तो ये साइन, लेकिन हमारे पास क्या है साइन अल्फा ए है, यानी कि अल्फा ए की कीमत क्या रहना, तो इन्हें जीरो होगा,
समझ रहा था ना जा भाई, साइन अल्फा ए जीरो होना, कब जीरो रहेगा साइन अल्फा ए, जब अल्फा ए की कीमत क्या रहेगी, और प्लस भी और माइनस भी, उस वक्त साइन अल्फा ए क्या रहेगा, जीरो रहेगा। समझ में आ रही बात तनाजा, प्लीज आइडिया। देयरफॉर इक्वेशन 23 कैसी बनना फिर, कहां इक्वेशन 23, ये अल्फा और बीटा की कीमतें क्या बनेगी फिर, ये E is equals to alpha square x cross square upon 2m, यानी कि जिसको अगर हम अल्फा ए इसके ये अंदाज में लिखे, अल्फा की कीमत क्या लिख रहे हैं आप, अल्फा ए की कीमत क्या लिखना चाह रहे थे यहाँ पे, n तो उसके हिसाब से तो n square pi square upon 2m है, n square बराबर है क्या, pi square x cross square upon 2m है, n square बराबर है। This expression gives the काई की expression है, ये हमको चाहिए था कि एनर्जी की कीमत बढ़ते जाती, यहाँ पर पाई क्या है जी, चलिए अनम्यूट करके बोलते रहिए, पाई क्या है, एंगल, एंगल है क्या, है कॉन्स्टेंट है क्या, बदलता, बदलता सर, पाई बदल रहा, तीन तीन अशारिया एक चार से बदल, बदलती उसकी, नहीं सर, हियर इन दिस इक्वेशन पाई इज कांस्टेंट, एच इज कांस्टेंट, टू इज कांस्टेंट, एम इज कांस्टेंट, ए इज कांस्टेंट, ओनली डिफर इज क्या बदलेगा, एन की कीमत रही, n is equals to 1 रखे तो ये क्या होगा, pi square h cross square upon 2 m a square, n की कीमत 2 रखे तो 4 pi square h cross square upon 2 m a square बराबर है क्या, या 9 is pi square h cross square upon 2 m a square बराबर है, are you agree with this my suggestion, yes sir, yes, sir. That means ये n ये इसका मतलब एनर्जी की कीमत कैसी है, quantized है, quantized है, quantized, quantization सुने होंगे, discrete set, quantized set, यानी कि यन की कीमत बदली, यानी कि यहाँ पर यन इज इक्वल टू वन लू तो भैया एनर्जी क्या लू, ई वन, जब यन इज इक्वल टू टू लूंगा तो एनर्जी क्या लूंगा, ई टू, यानी कि एनर्जी कैसी है, क्वांटाइज है ना, हर लेवल में एनर्जी अलग अलग है, पूरे एनर्जी लेवल में एनर्जी कीमत एक ही है, नो सर, नहीं, हर एनर्जी ई वन, दूसरे में ई टू, तीसरे में ई थ्री एंड सो ऑन, दैट मीन्स द एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन इन द एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन इन द लैटिस, इट इज क्वांटाइज्ड, इट इज क्वांटाइज्ड, इट इज नॉट फिक्स्ड, इट इज डिपेंड अपॉन ई स्क्वायर एच क्रॉस स्क्वायर टू एम ए स्क्वायर अपॉन एन स्क्वायर, दैट मींस दैट वी आर एक्सपेक्टिंग फिजिकली सो फार लॉस द पी टनलिंग थ्रू द बैरियर कम्स डिफिकल्ट एंड इन अदर एक्सट्रीम वी कैन से इफ पी टेंड्स टू जीरो, जब हमारी इक्वेशन जो थी 140 cos अल्फा इज इक्वल टू cos के ए, यानी कि थोड़ी देर के लिए cos का तो छोड़िए, ये अल्फा और छोड़िए, ए इज इक्वल टू के, this is nothing but this is equation number 23 that we have seen, agar isko utarne ka bole to aisa utarenge hum, which is applicable to completely to the free electron, ye aisa hum utar sakte isko continuous band, agar wo kaun sa band utare the apne, line band utare the, agar aapko is tarah ke allowed shaded forbidden energy ranges nikalne ke to aise p ki kimat pi se leke 4 pi tak agar chale gayi to ye jo dotted line hai agar aap yahan par dekhe, so these are the results summarized in equations in figure, in this figure shows the energy spectrum, ye equation number jo 6.4 mein bata raha hu ye bhi kya hai ji, kya hai graph hi chahiye, spectrum hi chahiye, kiska energy band, ha energy band yani ke jo energy ka jo changes hota uska spectrum hi chahiye, so this is nothing but this is the energy spectrum which is the function of p, agar hum ekdam left side ki baat kare, extreme left ki baat kare, where p is equals to 0, energy spectrum is quasi continuous, and on the extreme right, when p is equals to infinity, line spectrum is resultant, isn't it, for any other value of p, the position and width of the allowed forbidden bands are obtained by drawing the vertical line, ye jo dotted line humne ye jo bataya shaded one, ye jo hai to us define karte hain, theek hai, ye ho gaya aapka carrying pairing model, usme agar aap energy versus wave vector relationship dekhe, ye energy hai na,
एनर्जी है और वेव कैसा होता हुआ अगर देखना चाहे तो हमारा क्या इक्वेशन क्या है हमारे पास, पी साइन अल्फा अपॉन ए प्लस कॉस अल्फा इज इक्वल टू दिस वन। तो ये इक्वेशन नंबर 140 में कॉस ए टेक्स द स्पेसिफिक वैल्यू फॉर ईच अलाउड एनर्जी, हाउएवर कॉस ए इज एन इवन पीरियोडिक फंक्शन एंड इट